इज़ वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो टाइपिंग का लाइव टेस्ट जो आज ईजी टाइपिंग ने कंडक्ट कराया, तो उसमें रिजल्ट कैसा रहा एंड एक्यूरेसी कितनी रही, स्पीड की कैसा रहा। तो अभी हम सब आगे देखते हैं। तो यहाँ तक अभी फर्स्ट इंटरफेस इसका खुल चुका है, तो जिसमें हमें शो कर रहा है स्पीड 27 एंड एक्यूरेसी 98.83 एंड एरर परसेंटेज 1.17। टोटल एरर्स 4 हैं। देखते हैं फुल जो रिजल्ट है उसमें क्या शो करता है। तो ये पैराग्राफ दिया हुआ था जिसमें कि टोटल 2100 एंड समथिंग कुछ की स्ट्रोक्स थे। टोटल 2035 की स्ट्रोक थे। तो इसमें दो कैटेगरीज आपको दिख रही होंगी, एक CPT प्लस डेस्ट पोस्ट्स एंड एक नॉन CPT प्लस नॉन डेस्ट पोस्ट्स। तो CPT के लिए अगर आप UR कैटेगरी से हैं तो आपको 5% एरर अलाउड है। अगर आप किसी अदर कैटेगरी से आते हैं तो 7% एरर अलाउड है। आप सोचते होंगे कि CPT में कौन सी पोस्ट आती हैं, जैसे कि SO इन CSS हो गया, SO इन MEA हो गया एंड इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हो गया। ये सारी पोस्ट एंड एयरफोर्स SO इन एयरफोर्स हेडक्वार्टर में जो होता है उसमें भी ये CPT के अंदर आती हैं, और बाकी सारी जो पोस्ट हैं वो नॉन CPT में आती हैं। तो इसमें तो अगर आप UR से हैं तो 20% एरर अलाउ है आपके लिए। अगर OBC या EWS कैटेगरी से हैं तो 25% अलाउड है। अगर अदर कैटेगरी से हैं SC ST या माइनॉरिटी से किसी, तो 30% एरर आपके लिए अलाउड होगी। तो ऐसा कुछ आप लोगों के लिए क्राइटेरिया रहेगा जो सिजल मेंस टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और ये जो प्लेटफॉर्म है ईजी टाइपिंग करके, इस पर आप एक्चुअल एग्ज़ाम लाइक इंटरफेस पाएंगे और सेम प्रोसीजर होगा। पहले 10 मिनट का मॉक होगा, उसके बाद वैसे एक्चुअल एग्ज़ाम में 10 मिनट का फिर ब्रेक होता है, लेकिन इसमें आपको केवल 3 मिनट का ब्रेक मिलेगा और उसके जस्ट बाद आपका एक्चुअल जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। वैसे ही वहाँ पे भी होता है कि आपका 10 मिनट का पहले मॉक होगा, उसके 10 मिनट बाद 10 मिनट का फिर उसके बाद ब्रेक होगा, और फिर विदाउट एनी आपको कुछ नहीं करना है, उसके बाद अपने आप टाइपिंग टेस्ट ही स्टार्ट हो जाता है और फिर आपको टाइप करना होता है। तो ऐसा कुछ है और सेम प्रोसीजर इसमें भी है। तो आप टाइप कर सकते हैं, देख सकते हैं कैसा है, और अपनी एक्यूरेसी, अपनी स्पीड, अपना रैंक जो भी चाहें देख सकते हैं। तो हम अपना रिजल्ट अभी आपको शेयर करते हैं, देखते हैं क्या क्या मतलब कैसे रहा। तो एरर परसेंटेज हमने किया है जो कि 1.17% है एंड टोटल एरर्स जो हमने किए हैं वो 4 हैं एंड जो हमने टाइप किए हैं की स्ट्रोक्स वो 2033 हैं। और कुछ जो वर्ड्स थे जो हमने गलत किए वो ऐसे हैं। एक हाइड्रोपोनिक्स था जिसमें कि हमने पोनिक्स की जगह पे पी की जगह पे ओ को सब्सटीट्यूट कर दिया एंड हेल्दियर को कुछ वर्ड्स इधर उधर हो गए, स्विप हो गए, एंड डोंट को वही हुआ है एंड यहाँ पे एक वर्ड। टोटल 4 ईयर्स हैं। तो ऐसा ही रिजल्ट रहा। अगर आप टाइपिंग करना चाहते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। हम इस जो है कि जो ये प्लेटफॉर्म है इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, तो आप ट्राई कर सकते हैं एंड सो ऑल। फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। एंड एक ज़रूरी बात, तन मन और धन से लगे रहिए जब तक आपका मेंस आ रहा है, क्योंकि ये एक काफ़ी क्रिटिकल टाइम है और इस टाइम पे अगर आप थोड़ा भी माइंड अगर आपका डाइवर्ट होता है तो काफ़ी अफेक्ट कर सकता है। तो इसलिए काफ़ी स्टेबल रहिए और सोशल मीडिया से थोड़ा दूरी बनाए रखिए जितना हो सके। मतलब काम की ही चीज़ें जो आपके लिए उपयोगी हो वही यूज़ करिए, और बाकी सब तो ठीक है। फिर मिलते हैं आगे, देखते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।